ये मौत का धुआं है जो कोविड से भी बड़ा और खतरनाक है। मैं अभी दिल्ली आया हूँ इलाज के लिए। मुझे महसूस हो रहा है आंखों में भी जलन है और सांस लेने में भी तकलीफ हो रही है। हमारे फेफड़े हैं, हम बीमार हो रहे हैं, आप बीमार हो रहे हैं। टेक इट सीरियसली। हम क्या अपनी ऐसी नस्ल पैदा करना चाह रहे हैं जो एकदम वीक हो जाएगी?